गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज मेरा शॉप में यामाहा FZ-S एक बाइक आ चुका है और ये बाइक का मैंने चेन एडजस्ट कर दिया। चेन एडजस्ट करने के बाद मैंने चला के देखा गाड़ी, तो कट करके साउंड आ रहा है। मैंने छोटा जो स्पॉकेट है वो स्पॉकेट का साउंड आ रहा है। मैंने छोटा स्पॉकेट 2 एलन की नाट है, मैं अभी खोल रहा हूँ। दोनों एलन की नाट आप लोग देख सकते हैं, दोनों एलन की नाट मैंने निकाल दिया और इसका जो स्पॉकेट है मैं अभी बाहर करने वाला हूँ। मैंने बाहर ले लिया। इसका जो प्रॉब्लम था कट करके आवाज़ आ रहा था और ये घिस चुका है। अभी मैंने पलटी कर दिया। इसका जो कट साउंड आ रहा था वो अभी फाइनली ख़त्म हो जाएगा और मैंने उल्टा करके लगा दिया है। आप लोग देख सकते हैं, मैंने चेन में अच्छा से लुब्रिकेंट किया हूँ।